हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो? उम्मीद करता हूँ आप लोग अच्छे होंगे। ये एमके ज्ञान एम्पलीफायर चैनल में आपका स्वागत है। आप देख सकते हैं हमारे पास स्ट्रेंजर पीवीटी 501 एम्पलीफायर रिपेयर होने आई हुई है। इसमें दिक्कत यह है, जैसे ही कस्टमर से ऑन करता है हमारा ये पीछे वाला ये रीसेट बटन ऑन हो जा रहा है और हमारी एम्पलीफायर नहीं चल रही। इसका मतलब यह है कि हमारी एम्पलीफायर कहीं ना कहीं शॉर्टिंग है। इसके हम सारे स्क्रू वगैरह खोलते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। आप देख सकते हैं लगभग हमने इसके सारे पेंच खोल लिए हैं। इसके बाद में इसके बैक कवर को अलग करेंगे, फिर इसमें देखेंगे हमारी कोई फिजिकल चीज तो जली हुई नजर नहीं आ रही है। हालांकि हमारी कोई भी फिजिकल चीज जली नहीं नजर आ रही, लेकिन यहाँ पे आप देख सकते हैं एक हमारा ये डाइवोड, ये हमारा यहाँ से फटा हुआ है। देख सकते हैं यहाँ से फटा हुआ नजर आ रहा है। इसका मतलब कहीं ना कहीं हमारे साइड ट्रांजिस्टर जले हुए होंगे। इसे हम चेक करते हैं। इसे आपको हम पहले सीरीज में लगा के प्रॉब्लम आपको दिखाते हैं क्या दिक्कत है, किस वजह से हमारी ये प्रॉब्लम क्रिएट हो रही है। और एम्पलीफायर में हमारी कोई भी लाइट वगैरह नहीं जल रही है और हमारा सीरीज बल्ब फुल ग्लो कर रहा है। इस वीडियो में इसे हम फुल रिपेयर करके आपको दिखाएंगे इसमें क्या दिक्कत हो सकती है, किस तरीके से स्टेप बाय स्टेप आपको चेक करना होगा कहाँ से हमारी क्या दिक्कत आई हुई है। सबसे पहले आपको इस साइड के सारे मॉसफेट चेक करने होंगे। अगर आप इस तरीके से चेक नहीं कर सकते तो यहाँ पे हमारी सप्लाई दी हुई है, प्लस और माइनस दोनों सप्लाई के बाहर आपको काट देंगे तो हमारी साइड के सेक्शन अलग हो जाएगा, पता लग जाएगा हमारी साइड दिक्कत है या जोन में कोई दिक्कत है। इससे पहले हमारा यहाँ पे डाइवोड ही फटा है, इसके मतलब यही कहीं हमारे शॉर्ट होंगे ट्रांजिस्टर। इसे हम चेक करते हैं मल्टीमीटर से, फिर आपको दिखाते हैं। हमने मल्टीमीटर कर लिया है, इसके बाद जगह को सेट कर देंगे यहाँ पे। इसके बाद में इसकी कंटिन्यूटी वगैरह चेक कर लेंगे, देख सकते हैं। इसके बाद में साइड के हम ट्रांजिस्टर चेक करेंगे, देख सकते हैं फुल शॉर्ट है इस साइड। बेस टू मीटर हमारा नहीं शॉर्ट है, बेस टू कलेक्टर हमारे फुल शॉर्ट है। इस साइड हम चेक करेंगे, इस साइड हमारा माइनस में आ रहा है, जो कि कंडेंसर की वजह से कुछ समय बाद डाउन हो जाएगा। इस साइड के सारे रेजिस्टेंस हमें खोलने होंगे। इसके बाद में इसके हम सारे रेजिस्टेंस जो आपके देख सकते हैं मीटर और बेस पे लगे हुए सारे रेजिस्टेंस को हटा के चेक करना होगा। इस तरीके से हमें पता लग पाएगा कौन सा हमारा मॉसफेट जला हुआ है, और बहुत ही आसानी से आप पता लगा सकते हैं किस साइड हमारा जला हुआ है। ये हमारा डाइवोड भी जला हुआ है, इसे भी अलग करते हैं। इसके बाद में शॉर्टिंग का चेक करेंगे। इस साइड हमारे लगे हुए हैं, इस साइड ही आपको चेक कराना है। देख सकते हैं हमारी शॉर्टिंग चली गई है, इसका मतलब ये एसी कहीं में हमारी दिक्कत है। यहाँ पे देख सकते हैं ये डाइवोड की वजह से हमारी फुल शॉर्टिंग दिखाई दे रही थी। जैसे जैसे मैं डाइवोड को निकाला हमारी शॉर्टिंग में लग रहा है चली गई, लेकिन डाइवोड हमारी माइनस में आ रही है, तो कुछ समय बाद चली आएगी। हमारी शॉर्टिंग बिल्कुल नहीं चली गई है। इसका मतलब ये दो टाइप है, इन्हीं में कहीं ना कहीं हमारी दिक्कत है। इसे हम आपको चेक करते हैं, फिर आपको दिखाते हैं। इसके बाद में आपको बेस टू कलेक्टर देख सकते हैं, सही रीडिंग आ रही है। बेस टू मीटर बिल्कुल ही सही आ रही है, आप देख सकते हैं बिल्कुल ही सही हमारा पहला वाला ट्रांजिस्टर है। इसके बाद में दूसरा वाला चेक करेंगे, ये भी बेस टू कलेक्टर सही, बेस टू मीटर सही, कनेक्टेड टू मीटर।
दोनों ट्रांजिस्टर सही है, इसका मतलब यह है ये दोनों हमारे ट्रांजिस्टर सही है। सिर्फ हमारा डायोड ही दिक्कत है, इससे हम चेंज करते हैं। फिर देखते हैं कहीं हमारा इस साइड कोई दिक्कत तो नहीं है, इसे नया लगाते हैं फिर आपको दिखाते हैं। अब देख सकते हैं हमने 5408 नया भी ट्रांजिस्टर ले लिया है और ये हमारा पुराना है। इससे हम हटा के इसकी जगह नया लगाएंगे। आपको इस तरीके से सीधा लगाना है। सफ़ेद पट्टी है जो कि हमारे ट्रांजिस्टर की साइड रहनी चाहिए और ब्लैक पट्टी हमारे इस साइड नहीं रहनी चाहिए। आपको ध्यान देना होगा, नहीं तो आपका उसे फिर से शॉर्ट हो सकता है। देख सकते हैं हमने इसमें नया बोर्ड लगा दिया। उसके बाद में अपनी सेटिंग वगैरह चेक करेंगे। सर हमारी कोई भी सेटिंग नहीं आ रही है। उसके बाद इसके ट्रांजिस्टर खुले रहने देंगे, इसे सीरीज में लगा के ऑन करेंगे। देख सकते हैं अब हमारी बिल्कुल भी सेटिंग चली गई है और एम्पलीफायर हमारी ऑन हो चुकी है। इसका मतलब है डायोड हमारा शॉर्ट था, इसी वजह से हमारी दिक्कत आ रही थी। और देख सकते हैं हमने इसमें एक स्पीकर कनेक्ट कर लिया है। दिखाइए इस साइड हमारे वायर लगे हुए हैं। इसके बाद में हमारा स्पीकर कनेक्ट है। इसके बाद में से हम चेक करेंगे तो सही चल रहा है। हम इसमें आपको कोई भी सॉन्ग प्ले करके नहीं दिखा सकते, नहीं तो हमारा कॉपीराइट आ जाएंगे। इसके बाद में इसके हम वोल्ट और वॉइसिंग वोल्ट सारी जानकारी इसी वीडियो में देंगे। आप किस तरीके से वोल्ट और वॉइसिंग वोल्ट की सारी जानकारी पा सकते हैं। इसके बाद में आपको यहाँ पे मल्टीमीटर को सेट करना होगा और ग्राउंड को बॉडी में लगा लेना होगा। इसके बाद में इसके वोल्टेज चेक करेंगे। इसके माइनस के 43 वोल्ट और प्लस के 43.8 वोल्ट। इस साइड हमारे माइनस के 44 वोल्ट 44.4 वोल्ट के करीब आ रहे हैं, जो कि हमारे वोल्टेज बिल्कुल ही सही आ रहे हैं। अगर कहीं हमारी दिक्कत होती है कंडेंसर या डायोड में तो हमारे बिल्कुल वोल्टेज सही नहीं आते, अप डाउन हो सकते हैं। तो इसका मतलब सारे वोल्टेज सही आ रहे हैं अब। इसके बाद में इसके वॉइसिंग वोल्टेज चेक करेंगे। ग्राउंड को ग्राउंड में रखेंगे और आपको एक नंबर पर चेक करना होगा 0.1 वोल्ट। इस साइड आप चेक करेंगे माइनस, इस साइड हमारा 44 वोल्ट के करीब आ रहे हैं। साइड माइनस के 44 वोल्ट हमारा ग्राउंड। हमारा वॉइसिंग वोल्ट 0.5 दिखाइए सर, और लग नहीं पा रहा था इस समय, इसी वजह से हमारा ग्राउंड सही नहीं लग रहा था। ये भी अब 0.5 वोल्ट के करीब आ रहे हैं, जो कि बिल्कुल सही है। हमारा 0.5 वोल्ट ही आना चाहिए वॉइसिंग वोल्ट। कभी कभी आपके डायोड यहाँ पे दिखाइए सर 940 और 2073 आपके अगर लोकल हो तो उस समय आपको 0.6 वोल्ट या 0.3 वोल्ट देखने को मिल सकते हैं। ऐसा बहुत बार होता है, कभी कभी आपको यहाँ पे 0.6 या 0.3 वोल्ट देखने को मिले। आप घबराइए नहीं, वो कभी कभी ट्रांजिस्टर की वजह से हो सकता है। अगर आपको कम लगे तो उसे चेंज करिए, दूसरे कंपनी का लगाइए, आपके वोल्टेज बिल्कुल ही सही हो जाएंगे। और एम्पलीफायर हमारी चल चुकी है। इसके बाद में इसके सारे स्क्रू वगैरह लगा के हम कंप्लीट कर देंगे। अगर आपको हमारी एक छोटी सी वीडियो अच्छी लगी है तो हमारी वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब करें। हम अपने चैनल पर इस तरीके के वीडियो डालते रहते हैं। फिर मिलते हैं किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।